નામ છે પુસ્તક અમારી મિત્ર પેલો પ્રશ્ન છે નિમ્ન લેખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે લીધે

तेजी खाली जगह साबुन चौथा में स्रोत पांचवी खाली जगह में जिज्ञासा और छठा में जवाब जीवन ત્યાર પછી प्रश्न नंबर 3 है सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए पहला वाक्य किताबें हमें भले बुरे का फर्क बताती है दूसरी किताबें मन का अंतर्द्वंद मिटाकर ज्ञान का संचार करती हैं तीसरा वाक्य मैं जन्मदिन के अवसर पर भेंट में पुस्तकें देनी चाहिए प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्यों में लिखिए पहला प्रश्न पूजन कई दिनों से क्या विचार रहा विचार कर रहा था पूजन कई दिनों से मनोज को पत्र लिखने का विचार कर रहा था बीजो प्रश्न छे वाचे अभियान के संदर्भ में राज्य सरकार ने कौन सा सूत्र घोषित किया था वाचे गुजरात के संदर्भ में राज्य सरकार ने यह सूत्र घोषित किया था जो पुस्तक के मित्र वो मेरे भी मित्र प्रश्न है पुस्तकों के बारे में गांधी जी ने क्या कहा था गांधी जी ने कहा था कि पुस्तक हमारे मन के लिए साबुन का कार्य करते है चौथो प्रश्न पूजन मनोज से क्या आशा करता था करता है पूजन आशा करता है कि मनोज अच्छी किताब का कम से कम एक पन्ना हर रोज पढ़े पांचवा प्रश्न है पत्र कब और कहां से लिखा गया है पत्र चार अगस्त 2011 को उमिया को सोसाइटी मुंद्रा से लिखा गया है छोटो प्रश्न पत्र किसने किसको लिखा है पत्र पूजन ने अपने मित्र मनोज को लिखा है। सातवां प्रश्न छे पत्र किस विषय के बारे में लिखा गया है पत्र पुस्तकों के महत्व के बारे में लिखा गया है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पेलो प्रश्न छे पूजन ने मनोज को कई दिन बाद पत्र क्यों लिखा पूजन की पाठशाला में वाचे गुजरात अभियान शुरू किया गया था उसके अंतर्गत कई प्रवृत्तियां आरंभ की गई थी पूजन ने भी इन प्रवृत्तियों में भाग लिया था इसलिए उसने मनोज को कई दिन बाद पत्र लिखा बीजो प्रश्न छे किताबों का महत्व क्या है अथवा हमें पुस्तकें क्यों पढ़नी चाहिए तो तेनालीराम पुस्तकें हमें ज्ञान देती है हमें अच्छे बुरे की पहचान कराती है किताबों से हमारी जिज्ञासा की पूर्ति होती है ज्ञान विज्ञान को गतिमान रखने का काम पुस्तकें ही करती है पुस्तकों से सच्चे मित्र पुस्तकों से सच्ची मित्रता का लाभ अवश्य मिलता है इसीलिए हमें पुस्तकें पढ़नी चाहिए प्रश्न नंबर छह छह अगर आप किसी को चिट्ठी लिख रहे तो पता किस क्रम में लिखेंगे નીચે લખશું છે ગોલ ગલી ત્યાર પછી છે ગાં કર નામ એટલે કે તમે તમારા શહેરનું નામ તમારે અહીં લખવાનું છે લખ્યું છે પાટણ ખંડતા જિલ્લાનું નામ પાટણ राज्य का नाम राज्य नाम गुजरात पिन कोड नंबर अड़तीस भले अड़तीस बयालीस पैसठ विद्यार्थी कहता है गुरु जी ऊपर दी गई जानकारी आपने इस क्रम में क्यों लिखी है पिन कोड का अर्थ क्या है शिक्षक कहते हैं पता ऊपर दिए गए तरीके से लिखा होता तो डाक विभाग डाक विभाग को उसे सही पते पर पहुंचाने में आसानी होगी पिन शब्द पोस्टल इंडेक्स नंबर पिन का संक्षिप्त रूप है यह नंबर अंकों में होता है इसके हर अंक का एक खास स्थानीय अर्थ है यह लिखने से पत्र राज्य और शहर के संबंधित सरलता से है। जाता है प्रश्न नंबर सात छे चित्र देखिए और जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछिए विद्यार्थी मित्रों छ प्रश्न है

पांचों चित्रों से देना आधार पर प्रश्न आदमी और औरत कहां घूम रहे हैं? ત્યાર પછી छोटो चित्र से देना आधार अपने प्रश्न पूछिए साइकिल वाला लड़का अपना दाहिना हाथ ऊपर दिखा रहा है। ત્યાર પછી प्रश्न नंबर आठ है पत्र भेजने के लिए आमतौर पर पोस्टकार्ड, अंतरदेशीय पत्र या लिफाफा इस्तेमाल किया जाता है। डाकघर जाकर उनके मूल्य का पता कीजिए। यह अभी पता कीजिए कि इनमें क्या अंतर होता है पोस्ट कार्ड पोस्ट कार्ड खुला होता है इसमें लिखने के लिए अधिक जगह नहीं होती उसका मूल्य पचास पैसे है अंतरदेश पत्र इसे लिखने के बाद तीन ओर से मोड़कर बंद किया जा सकता है इसका उपयोग केवल अपने देश में ही हो सकता है तरह पची त्रीज लिफाफा अलग कागज पर पत्र लिखकर और उसे लिफाफे में रखा जाता है इसमें पत्र सुरक्षित रहता है इसका मूल्य पांच रूपये है प्रश्न नंबर नौ छे। प्रारूप के आधार पर मित्र को जन्मदिन की बधाई देते हुए पत्र लिखिए चार इंद्रजीत अंकुर सोसाय मणिनगर चौदह फरवरी दो हजार बाईस प्रिय सुतांशु नमस्ते आज अचानक कैलेंडर पर ध्यान गया तो याद आया कि आज तुम्हारा जन्मदिन है इस पत्र द्वारा तुम्हें बताए मैं तुम्हें बधाई भेज रहा हूँ मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि तुम्हें दीर्घायु और अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करे परिवार में बड़ों का प्रणाम छोटी बहन को बहुत प्यार तुम्हारा मित्र आर्य सखिया प्रश्न नंबर दस डाकघर की मुलाकात के बारे में टिप्पणी लिखी विद्यार्थी मित्रों तुम्हारे पोस्ट ऑफिस ने मुलाकात लाई थोड़ी तो चलो महती लख लखी थे पिछले गुरुवार को हमारी शाला में छुट्टी थी पिताजी ने मुझे एक पत्र डाक खाने की डालने के लिए दिया डाकघर हमारे घर से थोड़ी ही पर है उसके बाहर ही पत्र पेटी मैंने उसमें पत्र डाल दिया उसके बाद वे डाकघर के अंदर गया वह अलग अलग खिड़ थी એક કર્મચારી ના પ્રશ્નો અને જવાબો પૂરા થાય છે આગળના પાઠના ગાલાસવાથી પ્રશ્નો અને જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું કાવ્ય પાંચ ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો